हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ EZCast 2 जो कि है वायरलेस डिस्प्ले रिसीवर, और इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है EZCast ने। तो जिनको नहीं पता है मैं उनको बता दूं कि ये एक वायरलेस डिस्प्ले रिसीवर है जिसके जरिए आप अपने मोबाइल या लैपटॉप के कंटेंट्स को बड़ी स्क्रीन पे देख सकते हैं, चाहे वो आपका मॉनिटर हो या फिर टीवी हो। इसके पहले भी मैं EZCast 1 का वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक यहाँ कार्ड पे दिया गया, आप इस कार्ड पे क्लिक करके उसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं EZCast 2 कैसा है और इसका परफॉर्मेंस कैसा है, इसका सेटअप देखेंगे, इसको सेटअप कैसे करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में EZCast 2 का बॉक्स है, यहाँ पे EZCast 2 का पिक्चर दिया गया जो कि काफी स्टाइलिश दिख रहा है। इसका ऐप भी आता है और इसके अलावा ये लेटेस्ट वीडियो इनकोडिंग जो कि HEVC को भी सपोर्ट करता है। आप इसमें 1080p 60 फ्रेम पर सेकेंड पे कोई भी वीडियो कंटेंट प्ले कर सकते हैं। इसके अलावा ये सारे मेजर प्लेटफॉर्म्स को सपोर्ट करता है, चाहे एंड्रॉयड हो, विंडोज हो, क्रोम OS हो, iOS, macOS सभी को ये सपोर्ट करता है। इसके अलावा यहाँ पे पीछे कुछ इसके जो मेन फीचर्स हैं उनको हाईलाइट किया गया है, जैसा कि ये सपोर्ट करता है 802.11 AC वायरलेस स्टैंडर्ड को। तो जो ये रिसीवर है ये डुअल बैंड है, आप इसमें दोनों बैंड्स पे चला सकते हैं। इसके अलावा सेकंड फीचर मेंशन किया गया है कि ये 1080p 60 फ्रेम पर सेकंड पे ये वीडियो सपोर्ट करता है। इसके साथ ही ये H.265 और H.264 दोनों जो वीडियो इनकोडिंग टेक्निक है इन दोनों को सपोर्ट करता है। इसके अलावा ये जो मेजर जो डिस्प्ले प्रोटोकॉल्स हैं उनको सपोर्ट करता है, जैसा कि यहाँ मेंशन किया गया मीराकास्ट, एयरप्ले और DLNA। तो इसका मतलब आपका प्लेटफॉर्म कुछ भी हो, कहीं से भी आपको स्ट्रीम करना हो डेटा, ये बहुत ईजिली सपोर्ट करेगा उसको, बिना किसी प्रॉब्लम के ये उसको प्ले करेगा। इसके अलावा EZCast का अपना खुद का ऐप दिया गया है जिसमें आप मीडिया फाइल्स प्ले कर सकते हैं, वेब ब्राउजर, बहुत सारे फीचर्स दिया गया। हम ऐप को भी अभी देखेंगे। तो चलिए अब और डिले नहीं करते हैं, इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या कंटेंट्स मिलते हैं हमको। बॉक्स को ओपन करते हैं, सबसे पहले मिलता है हमारा EZCast डोंगल, इसको साइड में रखते हैं। इसके अलावा यहाँ पे हमारा कुछ केबल है और यहाँ पे हमारा जो EZCast का मैनुअल है वो दिया गया, आप इसको पढ़ सकते हैं। और जो ये केबल है हमारा, ये हमारा पावर केबल। इसके अलावा इसी से अटैच्ड ये आपका जो है एंटीना है, ये डुअल बैंड एंटीना है। इसको आपको इस ऐसी लोकेशन पे रखना है जहाँ से कि आपका राउटर और इसके बीच में कनेक्टिविटी प्रॉपर बनी रहे, या फिर अगर आप इसको राउटर से नहीं कनेक्ट करते हैं तो ये आपके मोबाइल से इसकी कनेक्टिविटी प्रॉपर बनी रहे, ऐसे लोकेशन पे रखना है जिससे कि कोई इंटरफेरेंस ना रहे बीच में। तो ये रहा हमारा EZCast 2 का डोंगल, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर EZCast का लोगो दिया गया है, नीचे HDMI पोर्ट दिया गया है जो कि गोल्ड प्लेटेड है, टॉप पे यहाँ पे माइक्रो USB पोर्ट दिया गया है जिससे कि आप इसको पावर देंगे। बैक साइड में यहाँ पे छोटा सा होल दिया गया है जो कि आपका रीसेट बटन है, यहाँ से आप इसमें पिन डाल के इसको रीसेट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे मेंशन किया गया है कि जो इसका इनपुट वोल्टेज है 5 वोल्ट्स है, तो आप इसमें 5 वोल्ट्स 1 एम्पियर का चार्जर यूज कर सकते हैं जो कि आपका मोबाइल का भी चार्जर हो सकता है, या फिर आप इसके टीवी के जो USB होता है उससे भी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर ये जो व्हाइट कलर का रिंग दिख रहा है ये एक्चुअली आपका पावर इंडिकेटर है। जब आप इसमें पावर सप्लाई देंगे तो ये ब्लू कलर का जलेगा। और अगर इसके डिज़ाइन की अब बात करें तो देखेंगे बहुत ही स्लिम है, जो इसका फर्स्ट जनरेशन आया था इससे कहीं ज़्यादा अलग है। ये बहुत ही पतला इन्होंने कर दिया है, थोड़ा सा लंबा डिवाइस कर दिया, क्योंकि जो फर्स्ट जनरेशन था वो थोड़ा छोटा था लेकिन बहुत मोटा था, जिससे कि आप उसको टीवी में आसानी से फिट नहीं कर पाते। लेकिन ये इतना पतला है कि आपका किसी भी प्लेस पे बहुत आसानी से लग जाएगा। EZCast 2 EZCast 1 से कहीं ज़्यादा बढ़िया है। EZCast 1 में बहुत ज़्यादा डिले था, बहुत ज़्यादा लैग था, क्योंकि वो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे वर्क करता था। ये डुअल बैंड है, 5 गीगाहर्ट्ज़ पे वर्क करता है, तो इसमें जो लैग है, जो डिले है वो बहुत कम है। EZCast की एक खास बात और मुझे लगी कि आपको इसको यूज़ करने के लिए आपको वाईफाई राउटर या किसी भी तरह के इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास है तो आप वाईफाई राउटर या इंटरनेट से कनेक्ट करके भी यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप डायरेक्टली EZCast को अपने लैपटॉप मोबाइल से यूज़ कर सकते हैं, अपने मोबाइल या लैपटॉप के कंटेंट्स को इसमें कास्ट कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी तरीके की राउटर या इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो चलिए अब इसको कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि इसका यूज़ कैसे करते हैं, इसको सेटअप कैसे करते हैं। तो आप जब EZCast को फर्स्ट टाइम बूट करेंगे तो कुछ इस तरीके का स्क्रीन आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे EZCast का लोगो दिया हुआ है, इधर आपका जो SSID है EZCast का वो में दिया गया है। इसके अलावा इसको कनेक्ट करने के लिए पासवर्ड यहाँ पे दिया गया है, और यहाँ पे जो आपका करंट स्टेटस है कि क्या है, मोबाइल फ़ोन आपका EZCast डोंगल से कनेक्टेड है कि नहीं कनेक्टेड है, वो स्टेटस अगर क्रॉस है इसका मतलब है कोई भी मोबाइल जो है वो डोंगल से कनेक्टेड नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे आपका जो डोंगल है वो राउटर से कनेक्टेड है कि नहीं है, उसका स्टेटस यहाँ पे दिया गया है। तो ऐसा होता है इसमें कि आप अपना मोबाइल जो है इस डोंगल से कनेक्ट करेंगे और डोंगल में जाकर के सेटिंग करेंगे राउटर की, जिससे कि इस डोंगल को इंटरनेट एक्सेस हो जाएगा, तो आप अपने मोबाइल में भी प्रॉपरली कनेक्ट कर पाएंगे इंटरनेट। EZCast का ऐप आप प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप एंड्रॉयड या iOS डिवाइस यूज़ कर रहे हैं। दोनों का इंटरफेस जो है वो बहुत सेम है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, ऑलमोस्ट सेम दिखता है। तो इस तरीके से आप जाएंगे अपने प्ले स्टोर में, अगर आप यूज़ कर रहे हैं एंड्रॉयड डिवाइस, और यहाँ पे जाके आप लिखेंगे EZCast केवल, तो इस तरीके से देखेंगे आपका EZCast का जो ऐप है वो आ जाएगा, EZCast कास्ट मीडिया टू टीवी।
इसको इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, तो मैं इसको ओपन करता हूँ। तो इस तरीके से इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि कैसे आप कनेक्ट करेंगे। आपको जाके कनेक्ट करना होगा पहले अपने वाईफाई से, जो EasyCast का ये SSID है, इससे कनेक्ट करना होगा। तो इसको नेक्स्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे स्कैन बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ अलाउ करेंगे। तो अभी यहाँ कुछ भी स्कैन होके नहीं आ रहा है, क्योंकि अभी हमारा जो EasyCast है ये कॉन्फ़िगर्ड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी कनेक्शन नहीं दिख रहा है। तो इसको सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपने वाईफाई सेटिंग्स में जाइए। यहाँ आकर के आप देखेंगे यहाँ पे EasyCast वाला जो SSID है वो दे रहा है, सेम ID आप मैच करा लेंगे। उसके बाद उस पर टैप करके इसको कनेक्ट करेंगे। पासवर्ड आपको ये एंटर करना होगा कनेक्ट करने के लिए, तो मैं इसमें कनेक्ट करता हूँ। इस पासवर्ड को आप बाद में चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। और यहाँ ज्वाइन बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ कनेक्टिंग दे रहा है। अभी आप थोड़ी देर में आपका ये जो डिवाइस है कनेक्ट हो जाएगा। तो देखेंगे यहाँ पे कनेक्टेड हो गया है। अभी वापस जाएंगे EasyCast ऐप के अंदर और यहाँ पे स्कैन पे जाएंगे। यहाँ इस बार देखेंगे EasyCast का जो डोंगल है वो दिखाने लगा। इस पर टैप करेंगे और इस तरीके से आप देखेंगे यहाँ पे जैसे ही मैंने इससे कनेक्ट किया, अपना जो मोबाइल को इस डोंगल से कनेक्ट किया, तो यहाँ पे आपका एक 1 लिख के आ गया। इसका मतलब कि 1 डिवाइस आपका जो है वो ऑलरेडी कनेक्टेड है इस डोंगल से। तो इस ऐप में जाते हैं और यहाँ पे अगर मैं जाकर के डायरेक्टली कुछ स्ट्रीम करना चाहूँ या प्ले करना चाहूँ तो डायरेक्टली मैं कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं वेब में जाता हूँ तो ये वेब अभी ओपन नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने इसमें इंटरनेट एक्सेस नहीं दिया। यहाँ पे इंटरनेट 0 है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसमें इंटरनेट सेटिंग करता हूँ। मेनू में जाएंगे, यहाँ पे सेटिंग्स ऑप्शन है, इस सेटिंग पे टैप करेंगे। इस तरीके से आपका सेटिंग्स पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपका जो जितने भी वाईफाई हैं वो दिखा रहा है। तो मैं इसमें अपने जो वाईफाई राउटर का है वो मैं कनेक्ट करता हूँ। नेटवर्क 5G मेरा है, 5 गीगाहर्ट्ज़ से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं स्टेटस दिखा रहा है कि कनेक्टिंग। और जैसे ही हमारा जो राउटर है इस डोंगल के साथ कनेक्ट हुआ, यहाँ पे लिख के आ गया नेटवर्क 5G। मैंने इसको इस EasyCast डोंगल को मैंने कनेक्ट कर दिया अपने राउटर से। अब इस जो डोंगल को इंटरनेट एक्सेस है। तो अगर अब मैं वापस से जाता हूँ अपने होम में और वेब में क्लिक करता हूँ, तो आप देखेंगे जैसे मैंने वेब ब्राउज़र ओपन किया वो ब्राउज़र यहाँ पे डिस्प्ले होने लगा, जो कि मेरे मोबाइल में यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो अगर मैं इसमें youtube.com पे जाता हूँ तो आप देखेंगे इस कास्टिंग में थ्रो भी ये youtube.com पे गया। और अगर मैं यहाँ पे कुछ प्ले करता हूँ, अगर मैं कुछ भी इसमें प्ले करने की कोशिश करूँगा तो वो प्ले हो जाएगा। तो आप देखेंगे यार यूट्यूब जो है वो बफर करने लगा और ये आपका प्ले होने लगा। इस तरीके से आगे पीछे आप इसको कर सकते हैं यहाँ पे। और इसका वॉल्यूम आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। आपके मॉनिटर या टीवी का वॉल्यूम जो होगा वो यूज़ होगा। मैं इसमें वॉल्यूम नहीं डालूँगा। इसको पॉज करते हैं और मैं इसको स्टॉप करता हूँ। तो अभी आप यहाँ पे इस स्क्रीन को, जो आपका फ़ोन का स्क्रीन एग्जैक्टली इसको मिरर कर सकते हैं। आपका ऑप्शन यहाँ ऊपर दिया गया है, या फिर आप मेनू में जा करके हम मिरर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ दे रहा है किस तरीके से इसको मिरर करेंगे। आपका कुछ ऑप्शंस दे रहा है कि फ़ोन में जाना है, इस तरीके से अलाउ करना है, ओके करेंगे। तो यहाँ पे यहीं पे आपका अलाउ करने का ऑप्शन दे रहा है, इसको मैं अलाउ कर देता हूँ। तो आप देखेंगे जो फ़ोन का स्क्रीन है एग्जैक्टली ये मिरर हो गया। जो भी स्क्रीन आपका यहाँ पे आ रहा है वही स्क्रीन अब यहाँ दिखने लगा। और होम पे जाएंगे, आप देखेंगे ये स्क्रीन आपका प्रॉपर्ली आ रहा है जो यहाँ फ़ोन में आ रहा है। इसमें इसी तरीके से आप म्यूज़िक, वीडियो और बाकी जो चीज़ें हैं वो प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे आपका सारा ऑप्शन दिया गया है। जो वीडियो चूज़ करेंगे तो आप जो भी वीडियो प्ले करना चाहते हैं डायरेक्टली प्ले कर सकते हैं। फ़ोटो प्ले कर सकते हैं। आप यहाँ पे टैप करके डायरेक्टली आपके एल्बम में जो भी आपका ऑलरेडी पड़े हुए हैं वीडियोज़ मोबाइल में उसको प्ले कर सकते हैं। इसी तरीके से कभी आपको अपनी सेटिंग्स को रीसेट करने की ज़रूरत पड़ी तो आप यहाँ मेनू में जाएंगे। मेनू में आकर के आप सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में आप देखेंगे सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। इंटरनेट यहाँ से आप आके चेंज कर सकते हैं। अगर आप वापस से चेंज करना चाहते हैं, अपना इंटरनेट राउटर का दूसरे किसी राउटर से कनेक्ट करना चाहते हैं, जो कास्टिंग का रेजोल्यूशन है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो जैसे जो ये SSID आपका है इसको आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। आकर के पासवर्ड यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ें आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। वाईफाई चैनल चेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से आप बाकी सारी सेटिंग्स इसमें देख सकते हैं। पावर सेविंग मोड है, अपग्रेड करने का ऑप्शन दिया गया। डायरेक्टली आप यहाँ से आकर के अपग्रेड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपने EasyCast को रिबूट करना चाहते हैं वो भी ऑप्शन दिया गया। और जो सबसे लास्ट ऑप्शन आपको दिख रीसेट टू फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट्स, अगर आप इसको टैप करते हैं तो जो भी आपकी सेटिंग्स आपने की हुई है, जैसे यहाँ पे मोबाइल कनेक्टेड है, आपने राउटर की सेटिंग की हुई थी, सारी सेटिंग्स आपकी चली जाएगी और ये फ्रेश जैसे पहले स्टार्टिंग में था उसी तरीके से हो जाएगा और आप वापस से आकर के इसको सेट कर सकते हैं। तो जो सेम इंटरफेस है यही आपका iOS का भी। आप इसके लिए भी EasyCast का ये ऐप डाउनलोड करेंगे ऐप स्टोर से जा कर के और आप देखेंगे सेम जो आपका
इंटरफेस है जैसे आपका एंड्रॉयड में दिख रहा था वैसे ही इसमें भी है। आप इसमें भी जाकर इस तरीके से कनेक्ट करके डायरेक्टली इसको कास्ट कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप इसको यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। अभी आपका ये iOS का चल रहा है और आप देखेंगे सिमिलरली जैसे आपका एंड्रॉयड में चल रहा था वैसे इसमें भी आ गया। और अगर आप अपना iOS डिवाइस को इसमें मिरर करना चाहते हैं तो सिंपली आप ईजी एयर पे टैप करेंगे तो आप देखेंगे कौन कौन से डिवाइसेस जो हैं वो सपोर्टेड हैं। तो इसमें यहाँ से आएंगे, कंट्रोल सेंटर में आएंगे, स्क्रीन मिररिंग में जाएंगे और यहाँ से टैप करके चूज़ करेंगे आपको EG कास्ट का आपका जो डोंगल है वो। आपका जो iOS का जो स्क्रीन है आप देखेंगे यहाँ पे मिरर होने लगा। तो इस तरीके से आप अपना iOS भी यूज़ कर सकते हैं अपने EG कास्ट डोंगल के साथ। तो अगर रिस्पॉन्स टाइम की बात करी जाए आप देख सकते हैं कि रिस्पॉन्स टाइम इसका कितना मिल रहा है। और ये बाकी डिपेंड करता है अगर आप इसको अच्छे लोकेशन में जो इसका आपका ये वाईफाई का एंटीना आता है इसको आप अगर सही लोकेशन पे रखते हैं, सही जगह पे रखते हैं तो इसका जो रिस्पॉन्स टाइम है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। आप देख सकते हैं अगर आप इसको कहीं ऐसी जगह पर रखेंगे जहाँ पे प्रॉपर सिग्नल नहीं मिलेगा तो शायद इशू कर सकता है आपका। तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स टाइम है। अगर बात की जाए डिले का तो ऐसे तो स्क्रीन मिररिंग में डिले बहुत ही कम है। तो ओवरऑल देखा जाए इसकी क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। डुअल बैंड होने की वजह से जो इसका स्ट्रीमिंग है वो काफ़ी अच्छा है, जो प्लेबैक है वो काफ़ी स्मूथ है। अगर आप इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हैं तो इस प्रोडक्ट का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से जाकर के इसको परचेज कर सकते हैं। तो मोबाइल के अलावा आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप का जो स्क्रीन है उसको भी EG कास्ट के थ्रू कास्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने लैपटॉप या PC में EG कास्ट का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। EG कास्ट का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के बाद उसको स्टार्ट करेंगे। जिस तरीके से हमने मोबाइल में कनेक्ट किया था सेम प्रोसीजर यूज़ करके हम अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप को भी EG कास्ट से कनेक्ट करेंगे। EG कास्ट का सॉफ्टवेयर विंडोज़ और मैकबुक दोनों के लिए आता है। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने अपने मैकबुक में इंस्टॉल कर रखा है। तो आप देखेंगे इस तरीके से मैंने इसको कनेक्ट किया और इस तरीके से ये मेरा स्क्रीन जो है वो कास्ट हो रहा है EG कास्ट के थ्रू। तो जिसमें लैग है, जो इसमें डिले है, आप देख सकते हैं कि कितना डिले है। दोनों स्क्रीन्स आपको सामने दिख रही हैं और जो स्क्रीन्स आ रही हैं दोनों के बीच में डिले आप आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना है। तो ओवरऑल देखा जाए इसकी क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। डुअल बैंड होने की वजह से जो इसका स्ट्रीमिंग है वो काफ़ी अच्छा है, जो प्लेबैक है वो काफ़ी स्मूथ है। अगर आप इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हैं तो इस प्रोडक्ट का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से जाकर के इसको परचेज कर सकते हैं। अगर इस प्रोडक्ट से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे वीडियो कमेंट में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा हर किसी के सवालों के जवाब देने के लिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के इस बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारा वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो घंटे के इस आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन एक्टिवेट करें। धन्यवाद।